दोसों आज की इस वीडियो में हम लोग famous English poet William Blake की लिखी एक famous poem को discuss करेंगे जिसका नाम है The Evening Star Evening Star का मतलब आप में से काफी बच्चों को पता होगा Venus की बात कर रहे हैं यहाँ पर उससे कुछ request कर रहे हैं यहाँ पर इस poem में William Blake यह जो poem है इनके famous collection political sketches में publish होई थी 1783 में शायद 1783 की date है चलिए मैं इसको line by line समझाओंगा देखो इस poem को शुरू करते हैं हम इसके title को समझने से इसका title है Evening Star यहाँ पर Evening Star का मतलब है Venus इसे Goddess of Love भी मना जाता है उसको यहाँ पर Fair-haired Angel बोला है Fair-haired Angel of Evening कि तुम सुनहरे बालो वाली Angel हो जो शाम की time पर नजर आती है उसी को यानि Venus को point बोलते है Now whilst the sun rest on mountains कि अब जब शाम का time हो गया है तो तुम जल्दी जल्दी आ जाओ क्योंकि सूरज अब ढ़लने का time हो गया है सूरज जो इस आसमान का बाजशा है जिसके पास एक power है इस आसमान में उसके ढलने का time हो गया है या फिर उसके retirement का time आ गया है वो थक गया है पूरा दन काम करके rest करने के लिए वो mountains के पीछे जा रहा है तो अब तुम अपनी bright torch of love जलाओ ये light actually light नहीं है दोस्तों यहाँ प पहले ही बताया था कि Venus को goddess of love माना जाता है कि तुम अपना shining crown पहनो यहाँ पर at William Blake बोलते है कि तुम अपना shining crown पहनो by radiant crown radiant का मतलब shining crown put on मतलब पहनो and shine upon our evening bed और evening bed यहाँ पर किसको कहा है पहले तो वो बोलते है कि आसमान की queen बन जाओ क्योंकि अब power तुमारे हाथ में रात की क्योंकि king तो अब rest करने चलेगा है न तो रात की वक्त ये earth जो है हमारे evening bed की तरह है जिस पर सारे जानवर इंसान पक्षी छोटे छोटे innocent plants इन सबको protect करो इन सबको bless करो अपनी smile से क्योंकि रात का वक्त इतना भायनक होता है कि हम बहुत unprotected feel करते है smile on our love यहाँ पर इस line का मतलब यह है कि जिस वक्त हम रात की वक्त प्यार कर रहे हैं यहाँ पर सीधा सा मतलब sex का है तो उस time पर भी हमें protect करना अब आगे की lines में point बोलते है and while thou draw us the blue curtains of the sky कि जिस वक्त तुम नीले आसमान के पर्दों को खोल कर नीचे की तरफ हमारे संसार में जहाकती हो यहाँ पर आसमान के पर्दे मतलब शायद clouds की बात हो रही है clouds के पीच में भी तुम देखती हो हमारे earth की तरफ देखती हो तो तुमारी silver bright rays धर्ती पर आती है तो तुम क्या करो उस bright silver rays से क्या करो scattered that silver dew on every flower that shuts its sweet eyes and timely sleep रात के वक्त धर्ती पर जब छोटे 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 फूल सो जाते हैं तो उन पर अपनी silver bright dews को छिड़को हो यहाँ flowers को metaphor की तरह यूज किया है दोस्तों छोटे बच्चों के लिए innocent creatures के लिए उन सारे helpless जीवों के लिए जिनको protection की बहुत जरुरत होती है तो वो protection तुम ही दे सकती हैं देखो यहाँ पर William Blake ने west wind का भी reference लिया है क्योंकि west wind की ताकत का उन्हें अंदाजा था इसलिए वो बोलते हैं कि अपनी भायानक तूफानी west wind को बोलो कि वो सो जाए लेक के उपर आराम करें तभाई न बचाए Let thy west wind sleep on lake कि उसको बोलो लेक पर सो जाए क्योंकि west wind को बहुत तभाई मचाने वाला कहा जाता है speak silence with thy glimmering eyes यहाँ पर glimmering का मतलब है shining तो यहाँ पर वो बोलते हैं उस वीनस से बोलते हैं स्टार से कि तुम अपने shining eyes से पूरी दुनिया में शांती करने का order दे दो speak silence का मतलब चारो तरफ शांती का order दे दो नुमारे हाथ में इस वक्त power है तुम रात की queen हो तुम जो चाहे वो कर सकती हो and wash the dusk with silver इस अंधेरी हवा को अपनी silver से silver bright rays से दो डालो अगे पाईट बोलते हैं soon full soon dusk the withdraw तुम चली गई तो problem हो जाएगी withdraw का मतलब यहाँ पर पीछे हटना है चले जाना जैसे एक राजा एक king बैटल फील्ड से चला जाता है न उसके जाते ही problem हो जाती है कि वास मच जाता है वैसे ही यहाँ पर evening star को भी पाईट बोल रहा है कि तुम यहाँ से चली गई तो problem हो जाएगी सूरज वापस आने लगेगा और उसकी रोशनी के सामने तुम्हारी रोशनी तो गायब हो जाएगी तो इस बीच यह जो time है न जाने से पहले का छोटा सा time पर तुम्हारे राज का यह छोटा सा time इसमें कुछ अच्छे काम कर जाओ अपनी silver light से बुरी चीज़ों को मिटा दो क्योंकि तुम्हारे जाने की बाद और सूरज की उग्रे से पहले सूरज आ जाएगा तो वो ही harsh light हम पर पड़ेगी वो थोड़ा harshly session करेगा तो उसके आने से पहले का यह जो छोटा सा time है न जिसको आचार सही तक आ जाता है हमारे में political language में उस वक्त भेडिये खुले घूमते हैं wolf rages wide का मतलब भेडिये खुले घूमते हैं और शेर की आखे भी lion की आखे भी जंगलों में चमकती भी दिखाई देती है यहाँ पर इस भेडिये और शेर का use किया है William Blake ने evil forces को दिखाने के लिए कि इस time पर evil forces को ताकत मिल जाती है तो उस वक्त तुम क्या करो इस धर्ती पर सबसे भूला जानवर जो होता है sheep यहाँ पर sheep को भूला जानवर बूला है और भी ऐसे बहुत सारे भूले जानवर होता है एक जुन्ड की तरह उन्हें bless करो कोई एक तरीका ही मस छोड़ो की बुराई राज कर सके तुम जितना हो सके उतना काम करके जाओ क्योंकि उस भूली सीधी मासूम प्रजाती के पास में कोई और तरीका तो है नहीं बचने का देखो दोस्तों यहाँ पर William Blake ने इस poem को एकदम ऐसे लिखाए जैसे दिमाग में एक visual picture बने clear picture बने और इस poem के जरीए वो बताना चाहते हैं कि good governance जो होती है न अच्छी governance वो ज्यादा लंबे time के लिए नहीं चलती जितना ज्यादा हो सके उस good governance को अपने छूटे से time span में अच्छे काम करने चाहिए क्योंकि harsh governance आ जाएगी तो कोई काम ही नहीं होगे तो उम्मीद करता हूँ इस poem का एक hidden meaning है वो आपको समझ में आया होगा अब जब आपने ये वीडियो खतम कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये poem समझ में आया होगी दोस्तो फिलाल आज की इस वीडियो में से इतना ही